एक जीर्ण शीर्ण मिट्टी का घर गरीबी की एक कठोर याद दिलाता है। राहुल अपनी माँ के साथ बाहर बैठता है। उसकी माँ जाने की तैयारी करती है, जबकि राहुल एक पुरानी फटी हुई किताब में डूब जाता है। गांव की सड़क पर राहुल नंगे पैर चलता है, धूल भरी पथरीली राह को सहते हुए। थकान उसे जकड़ लेती है, लेकिन राहुल आगे बढ़ता है। उसका दृढ़ संकल्प अडिग है। वह दोहराता है संकल्प का एक मंत्र, मुझे अध्ययन करना है, मुझे आगे बढ़ना है। शांत गांव के स्कूल में राहुल बैठा है। सीखने के उपकरणों की कमी है, लेकिन ध्यान से भरपूर शिक्षक की आवाज उत्साह से कमरे को भर देती है। युवा राहुल के लिए उम्मीद की किरण। राहुल का शांत दृढ़ संकल्प छोटे से कक्षा कक्ष को भर देता है। मैं कड़ी मेहनत करूंगा और परीक्षा में सफल होऊंगा।